हाय गाइस, मैं डीके। तो गाइस, काफ़ी टाइम से अपने चैनल पे कोई वीडियो नहीं आ रही, क्योंकि पिछली वीडियो जो बनाई थी ना, उसमें विंड नॉइज़ का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा था। तो फिर इस वजह से फिर मैंने सोचा कि अब ये विंड नॉइज़ का इतना प्रॉब्लम आ रहा है तो फिर इसका कोई सोल्यूशन निकालें। तो मैं काफ़ी दिनों से मतलब कुछ ना कुछ नए नए आइडिया लगा रहा था कि विंड नॉइज़ ना आए, क्योंकि जो कैमरे में है ना, जो आप माइक लगाते हो, तो उससे क्या है कि जो कैमरे का जो जो कैमरा होता है फ़ोन का, उसमें वो माइक काम नहीं करता। एक्सटर्नल माइक कोई भी काम नहीं करता। जो इसका इंटरनल माइक है वही काम करता है, जिसकी वजह से जो फ़ोन अपना बाहर रहता है, मोटो ब्लॉगिंग करते हैं, तो उससे जो विंड होती है ना, वो सारी उससे टकराती है, तो उसकी आवाज़ आती है। तो इस वजह से मेरी पिछली वीडियो में जो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, विंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी, इस वजह से उस वीडियो में मैंने थोड़ी सी ट्यून डाल दी, म्यूज़िक डाल दिया। तो फिर मैंने काफ़ी दिमाग लगाया कि इसका कोई सोल्यूशन निकाले, तो आज सोल्यूशन मिला है। तो फिर अभी आपको दिखाते हैं। पहले से बेटर होगा, वीडियो नहीं आएगी और बताऊंगा कि क्या किया था, किस वजह से ये जो विंड नॉइज़ की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई है। हेलो, हाय गाइस। तो गाइस, उम्मीद है कि पहले से बेहतर क्या, पहले इसमें तो आई नहीं थी आवाज़, इसमें तो आवाज़ शायद आपको आ रही हो। और विंड नॉइज़ का कैसा है वो तो मैं आपको देख के खुद बताऊंगा। क्योंकि हुआ ये है कि मतलब पिछली वीडियो में क्या था, इसके बिल्कुल भी मतलब क्या करूं, मेरी वॉइस आई नहीं रही थी। बहुत ज़्यादा हवा आ रही थी, हवा की वजह से फटफट जो आती है फटफड़ाहट, वो बहुत ज़्यादा आ रही थी। चल ही नहीं रही क्या, तो देखना। हाँ, तो गाइस, मैं मतलब 1 महीना हो गया जब कोई वीडियो डाली नहीं है, क्योंकि मेरे को कोई सोल्यूशन मिल नहीं रहा था। क्योंकि इतना मतलब थोड़ा ज़्यादा नहीं, पर अपने लिए तो ज़्यादा ही है। पैसा इन्वेस्ट किया, हेलमेट लाए और सारा सेटअप तैयार किया, उसके बावजूद भी वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही। तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो फिर मैंने सोचा कि मैं ना ही वो करूँ। तो फिर अब काफ़ी जुगाड़ लगाया है। बहुत सारे लोग यूट्यूबर हैं, उनकी वीडियोस देखी, वो सीधा सेटअप लाते हैं, लगाते हैं और बहुत बढ़िया आवाज़ आती है। तो मैं कहती, सबके में आवाज़ आ रही है तो फिर हमारी वीडियो में क्यों नहीं आ रही। इसलिए तो गाइस, फिर मैं एक और कल रात को मैं कई सारी वीडियो देख रहा, फिर दिमाग लगाया कि भाई आखिर क्यों नहीं आती है आवाज़। तो फिर 1 मिनट हुआ, फिर मैंने दिमाग लगाया कि मैंने एक मिनट अपने जो फ़ोन का जो रिकॉर्डर होता है, उसमें मैंने आवाज़ रिकॉर्ड करी तो उसमें एकदम क्लियर आ रही थी। फिर मैंने कैमरे में रिकॉर्ड करी तो उसमें नहीं आ रही, जिसका मतलब फिर पता चला कि इसमें कैमरे में जो माइक है ना, वो सपोर्ट नहीं करता। तो फिर मैंने अब आइडिया लगाया कि मैं अब जो इस टाइम वीडियो बना रहा हूँ, 2 माइक से बना रहा हूँ, मतलब 2 फ़ोन से वीडियो बना रहा हूँ। एक तो जिससे मैं वीडियो बना रहा हूँ, दूसरा फ़ोन है जिसमें मैंने माइक लगा रखा है, उसमें आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, और दूसरी इससे वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, जिसकी जो वही सी का आउटपुट चेक करने के लिए आज हम आए हैं। और आवाज़ बिल्कुल बढ़िया आई, विंड नॉइज़ नहीं आई, तो फिर अपनी बात बन जाएगी। फिर ऐसी बढ़िया ब्लॉग्स आएंगे गाइस। बस यही है, बताना यही था आपको कि जो जुगाड़ लगाया है, बहुत सारे यूट्यूबर्स होते हैं, मतलब किसी की बुराई नहीं करना चाहता मैं, ना बुराई है, मतलब होता हो उनके फ़ोन में सपोर्ट करती हो, पर मेरे फ़ोन में सपोर्ट नहीं कर रही। तो मुझे लगा कि अब तक मेरे फ़ोन का जो माइक है, माइक का जैक होता है, वो ख़राब है, पर ऐसा नहीं है। माइक का जैक बिल्कुल ठीक है। मैंने 2-3 फ़ोन भी चेक करके देख लिए, सब में यही प्रॉब्लम आ रही थी। तो फिर जाके पता चला कि मेरे को यही जुगाड़ लगाना पड़ेगा, क्योंकि अब एक्शन कैमरा तो हम अभी भी ले ही नहीं सकते, इतना बजट नहीं है। तो फ़ोन से वीडियोस बनाएंगे। तो बस यही एक तरीका मेरे को मिला है कि 2 फ़ोन से वीडियो बनाएंगे, एक फ़ोन में रिकॉर्डिंग करेंगे, दूसरे फ़ोन में वीडियो शूट करेंगे, और दोनों को सिंक करके अपलोड कर देंगे। तो बस गाइस, यही बताना था आपको। अभी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिले, मेरे जैसे बहुत से भाई होंगे जिनको ये प्रॉब्लम आ रही होगी, तो अगर उनको ये हेल्प मिलती है तो गाइस चैनल को लाइक कर देना, और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। ताकि मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।